हेलो दोस्तों, वेलकम टू शोमेंस डे। दोस्तों, आज हम लोग रिव्यू करेंगे ये मिनी एयर कंडीशनर का। ये आपका मिनी पोर्टेबल एयर कंडीशनर है जो आप बहुत सारे टीवी चैनल में भी देखे होंगे और बहुत सारे ऑनलाइन सेलिंग चैनल में भी ये दिखा रहा है। तो आज हम इसका रिव्यू करेंगे, देखेंगे इसके अंदर क्या है, ये असल में काम करता है कि नहीं करता है। आज हम आपको दिखाएंगे। चलिए, तो आज हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो पहले इसको खोल लेते हैं। इसके अंदर एक यूएसबी केबल है चार्ज के लिए, और ये जो एयर कंडीशनर बोला जा रहा है ये इसके अंदर है। इसको खोल लेते हैं हम लोग। तो देखिए दोस्तों, इसके अंदर क्या है। ये जो ऊपर का पोर्शन है, ये दोनों को आप एडजस्ट कर सकते हैं। और ये सामने एक ट्रे है, वाटर ट्रे, इसको हम खोल लेते हैं। और यहाँ एक ऑन ऑफ स्विच दिया गया है। पीछे का तरफ देख लेते हैं। यहाँ पर आपका चार्ज का केबल लगेगा और यहाँ एक बैटरी कंपार्टमेंट दिया गया है जिसमें आप बैटरी लगा के इसको पोर्टेबल यूज कर सकते हैं, कहीं पर भी ले जा सकते हैं। और वाटर ट्रे के अंदर क्या है हम आपको दिखाते हैं। ये वाटर ट्रे के अंदर कुछ कूलिंग जेल दिया हुआ है और ये तो एम्प्टी है। तो हम देखते हैं हम कैसे इसको यूज कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो कूलिंग जेल है इसको आपको खोल लेना पड़ेगा और इसको फ्रिज में रख देना पड़ेगा। तो इसको फ्रिज में रख के अच्छा से आप ठंडा कर लीजिए। उसके बाद इस ट्रे में आप पानी डाल दीजिए। पानी डालने के बाद ये कूलिंग जेल बॉल को यहाँ रख दीजिए इसके अंदर, और ये ऊपर वाला जो कंपार्टमेंट है इसको आप बंद कर दीजिए ऐसे। उसके बाद इसको इसके अंदर बंद कर दीजिए। ठीक है, ये हो गया। और ये यूएसबी केबल को आप कंप्यूटर के साथ लगा सकते हैं, किसी यूएसबी डिवाइस के साथ लगा सकते हैं, या आपका जो एंड्रॉयड चार्जर है उसके साथ भी इसको आप लगा सकते हैं। तो मैं अपना एंड्रॉयड का चार्जर ले लेता हूँ, उसका केबल खोल देता हूँ और जो चार्जर है उसके साथ इसको अटैच कर देते हैं। और इसको हम प्लग में डाल देंगे। देखिए, इससे हवा निकल रहा है। हवा इसका अच्छा ही है। इसके हवा को आप एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, एक को नीचे आप बॉडी की तरफ रख सकते हैं और एक को मुंह की तरह रख सकते हैं। इसका हवा का स्पीड भी अच्छा है। इसके अंदर एक ब्लोअर दिया गया है, फैन इसके अंदर नहीं है। तो ब्लोअर होने की वजह से जो कंप्रेस एयर निकल रहा है वो विदाउट वाटर में भी थोड़ा ठंडा है। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ इसका फैन का स्पीड कैसा है। इसका फैन का स्पीड देखिए अच्छा ही है। तो आप इसका फैन का स्पीड देख चुके होंगे। अभी दोस्तों मैं आपको बताता हूँ ये किस जगह काम में आता है। देखिए दोस्तों, ऐसी जगह जहाँ आप फैन नहीं लगा सकते हैं, पकड़ लीजिए आप कंप्यूटर के सामने बैठ के काम कर रहे हैं या कोई शॉप में आप बैठे हुए हैं जहाँ पर आप फैन नहीं लगा सकते, तो इससे आप हवा खा सकते हैं। लेकिन जो बोला जा रहा है कि ये एयर कंडीशनर है, ये एकदम ही झूठ बात है। ये कोई एयर कंडीशनर का काम नहीं करता है। ये एक छोटा मिनी कूलर है जो आप पर्सनल यूज कर सकते हैं। जहाँ कहीं भी छोटा जगह हो, जहाँ आप बैठे हुए हो, सिर्फ आपके ऊपर ही इसका हवा आएगा। और ये एकदम छोटा है, आपके हाथ में आ जाएगा। देखिए दोस्तों, ये इसका इतना ही साइज है और इसमें 3 AA बैटरी लगता है अगर आप इसको पोर्टेबल यूज करना चाहे तो देखिए, पोर्टेबल बैटरी अगर आप इसमें नॉर्मल बैटरी लगाएंगे तो ये बहुत देर तक चलेगा नहीं।
तो आपको इसको पावर में ही चलाना है। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों, अगर आप खुद के लिए पर्सनल किसी छोटे जगह में यूज़ करना चाहते हैं तो अच्छा है, लेकिन आप अगर सोच रहे हैं कि ये आपके घर को ठंडा कर देगा या बहुत सारे बड़े जगह को ये ठंडा करेगा, तो ये ऐसा काम करता नहीं है। अभी इसके प्राइस के बारे में बोले, नॉर्मल मार्केट में ये आपको 400 रुपये के आसपास मिल जाएगा। दोस्तों, इस प्रोडक्ट के साथ बड़े बड़े वायदे किए जा रहे हैं कि ये ऐसा ठंडा करेगा, वैसा ठंडा करेगा, वैसा कोई भी बात नहीं है। आप एक छोटा फ़ैन की जगह पे इसको रख सकते हैं। इसमें पानी देने का जगह हुआ है, तो पानी देने के जगह की वजह से आप इसमें थोड़ा-सा ठंडा हवा आपको मिल सकता है। लेकिन ऐसा कुछ भी इसमें नहीं है जिससे कि आपको बहुत सारी हवा मिले। अगर आपका जगह छोटा है तो आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।